अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू द चैनल। तो यार आज हमने ये अंस भाई की बाइक पे साइलेंसर चेंज करवाया है, तो देखते हैं अब इसकी कैसी साउंड है और क्या इसकी क्वालिटी है। तो अंस भाई पहले तो ये बताएं कि आपने और कौन कौन से जो साइलेंसर थे वो चेक किए और आपने इसी को क्यों सिलेक्ट किया? सर HKS की बेस ज़्यादा है साउंड अच्छा। में, फटफट नहीं है सबसे बड़ी चीज़। अच्छा और उसके अलावा M4 भी यूज़ किया था मैंने, अच्छा लेकिन उसका भी मज़ा नहीं आया। और अच्छा। एक्रोपोविक भी यूज़ किया है। ठीक। और SC प्रोजेक्ट भी काफ़ी ज़्यादा ना लाउड साउंड है उसका, जैसे आवाज़ फटती है। अच्छा तो चॉपर के लिए ज़्यादा बेस ही अच्छी लगती है, सो मैंने इसी को चूज़ किया। चलें इसका फिर हमें अब साउंड टेस्ट करवाएं, देखते हैं कैसी साउंड आ रही है। चलाएं ज़रा। चलें जी, साउंड आपने देख ली है, देख के बताएं। देखी तो नहीं है, सुनी है, सुन के बताएं कि कैसी है और हमें बताएं कि कैसा लगा आपको ये जो छोटी सी मॉडिफिकेशन हमने की है। बाकी मज़ीद भी छोटी मोटी मॉडिफिकेशंस करेंगे, वो इंशाल्लाह साथ साथ शेयर करते रहेंगे। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।